नई गाड़ी की डिलीवरी लेने के बाद ये गलती से भी मत करना, वरना आपका बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। देखिए, जब भी हम नई गाड़ी खरीदते हैं तो शोरूम वाले गाड़ी की प्रेजेंटेशन को अच्छा दिखाने के लिए इसके बोनेट पर एक इस तरह के रिबन लगा देते हैं। लेकिन अब लोग गलती ये करते हैं कि गाड़ी को नई दिखाने के चक्कर में इस रिबन को तब तक नहीं हटाते जब तक वो खुद से हट नहीं जाता, और यही लापरवाही उनका बहुत बड़ा नुकसान करके चला जाता है। दरअसल गाड़ी चलाते समय ये रिबन हवा से हिल हिल कर बोनेट पर अब होता है और डस्ट पार्टिकल की वजह से गाड़ी पर स्क्रैच भी लगा देते हैं, जो आपको वैसे तो नहीं दिखेगा, लेकिन रिबन के नीचे वाला पार्ट जो होगा वहाँ की पूरी साइन ऑलमोस्ट खत्म हो चुकी होगी। इसीलिए डिलीवरी लेते समय शोरूम वालों को दिल रखो और अगले दिन ही ये रिबन निकाल कर फेंक दो।